ऑक्सीजन लगाना है, बेल्टी को ऑन कर लेना है, बेल्टी का भी फिर खोलो, लगाइए। हमारा बेल्टी ऑन हो गया ना। उसके बाद तुम्हारे को ये देखना रहता है कि तुमने क्या क्या इसका क्या है। फर्स्ट पे क्या होता है तुम्हारा, फर्स्ट पे आ रहा है कि ऑटो कनेक्शन है कि नहीं है ऑक्सीजन। उसके बाद तुम्हारा बेंटी सर्किट कनेक्ट है या नहीं, ठीक है। फिर कंटिन्यू पे चले जाओ, फिर तुम्हारा एक कैलिब्रेट करेगा, टेस्ट पूरे पास कर लेंगे। जैसे तुम्हारा एक टेस्ट बाउल टेस्ट हो गया, ठीक है। ऑटो फ्लो सेंसर पास हो गया, जो इंस्पिरेशन और इंस्पिरेशन जो होता है वो भी पास हो गया तुम्हारा। प्रेशर सेंसेशन टेस्ट पास हो गया, इंस्पिरेशन टाइटल वैल्यूम वो भी पास हो गया तुम्हारा। सेफ्टी वैल्यूम टेस्ट पास हो गया है। लीकेज हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। इसके बाद ये पास हो गया। कॉम्प्लिकेशन एमएल सेंटीमीटर H2 जो आता है, ऑक्सीजन कितना फ्लो जा रही है, कितने सेंटीमीटर में, जो चेस्ट को कंप्रेस करेगा, पीप जिसे बोलते हैं, वो भी पास हो जाएगा। अब ये वाला सर्किट में कोई रेजिस्टेंट है कि नहीं है। ऑटो सेंसर सबसे लास्ट तक पास होती है। ये पूरा पास हो गया, ठीक है। उसके बाद तुमको रिपीट भी कर सकते हो, एग्जिट हो जाओ यहाँ से, ठीक है। अब मेरा आ रहा है टेस्ट लाइन पे हम लेंगे इसको, मान लिया हम, ये पेशेंट है मेरा, ठीक है। मेल फीमेल यहाँ से कर देंगे, पेशेंट का वेट कितना है वो कर सकते हैं। अब ये आता है कि पेशेंट को नॉन इन्वेसिव पे रखना है कि इंट्रोट्रेक्चुअल इंट्यूबेशन पे। तो जो पेशेंट को हम रखें अभी, मेल पेशेंट है मेरा, जिसको ईटी ट्यूब पड़ा हुआ है, मार्क्स से पेशेंट नहीं है, ट्यूब पे पेशेंट हम लिए, जिसका वेट 70 kg है। तो इस अकॉर्डिंग हम वेंटिलेटर की जो मोड होती है, हम किस मोड पे रखें, वॉल्यूम कंट्रोल, और अधिकतर हम करते हैं वॉल्यूम कंट्रोल SIMB मोड पे। पेशेंट को हम रखेंगे वॉल्यूम कंट्रोल SIMB मोड। फिर हम कितना O2 दे रहे हैं, जब पेशेंट मेरा सिक रहेगा तो उसको हम प्योरिटी में 100% ऑक्सीजन देंगे, ठीक है। ऑक्सीजन 100% टाइटल वॉल्यूम उसके बॉडी वेट अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। पीप जो मेरा है, पीप को हम 6 कर देंगे, 6 7 ऐसे रखेंगे, जैसे मेरा जो पेशेंट है उसका लंग्स कोलैप्स ना करे, ठीक है। टाइटल वॉल्यूम 100 को 15 कर दिया, 20 भी कर सकते हैं अकॉर्डिंग पेशेंट कंडीशन क्या है, ठीक है। 20 कर दो। एपेनिया है। फिर उसके बाद हमने पूरी सेटिंग कर लिया। फिर सेटिंग वगैरह पूरा कर लेने के बाद पूरा टेस्ट पास हो गया। फिर उसके बाद हम वेंटिलेटर को स्टार्ट करेंगे। तो हमारे पास पेशेंट नहीं है प्रेजेंट टाइम पे, तो टेस्ट लाइन को हम माने हैं पेशेंट, ठीक है। जो मेरा वेंटिलेटर है वर्किंग पे हो गया, वेंटिलेटर है, पेशेंट को वेंटिलेट कर रहा है, सेम वेंटिलेटर से करता है चेस्ट को। देखो तुम्हारा जितना टाइटल बन मिलता है, हमने 490 टाइटल बन किया, बट जनरेट जो कर रहा है 470 कर रहा है।